गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। जैसे कि मौसम बदल रहा है, धीरे धीरे हम सर्दियों की तरफ बढ़ रहे हैं। इस बदलते मौसम में खांसी, जुकाम और सांस की दिक्कतों का सामना हमें करना पड़ रहा है। अगर आप भी इस खांसी जुकाम से परेशान हैं बदलते मौसम के कारण, तो 2 मेडिसिन्स मैं आपको बताने जा रही हूँ। नाम लिखिए। नाम है इपिकॉक 30 और ब्रायोनिया 200। दोनों में से 2-2 बूंदें दिन में 3 बार हल्के गर्म पानी में लें तो आपको खांसी, जुकाम और जो सांस में दिक्कत है उससे आराम मिलेगा। और अधिक जानकारी के लिए आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर मुझे मैसेज कर सकते हैं और मेरे साथ जुड़े रहें। और अगर मेरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।